आप सरहद पर मौजूद हों या मुल्क के अंदर पुलिस से रुजू करें और उन्हें तौर पर आगाह करें कि आप पना हासिल करना चाहते हैं पना गुजीन बनने के लिए अपनी दरख्वास बिला ताखिर जमा करवाएं ताकि गैर कानूनी दाखिले की सजा से बच सकें दौरान रजिस्ट्रेशन पना गुजीन अफसर आपकी तस्वीर और उंगली के निशाना हासिल करेगा और आपसे तमाम शनाख्ती दस्तावेजा देने का कहेगा ये दस्तावेजात आपको रजिस्ट्रेसन मुकम्मल होने पर वापस कर दी जाएंगी जैसे ही आपकी रजिस्ट्रेशन मुकम्मल होगी आपको एक शनाख्ती कार्ड जारी कर दिया जाएगा जो आपको जमूरियत सरबिया में बहसीत पना गुजीन रोशनास करवाएगा आपको पना गुजीन मराकज में मुफ्त रिहाइश खाने और डॉक्टर्स की सहूलियत का हक हासिल होगा पना गुजी के अमल के दौरान आप सरबिया में बसानी हरकत कर सकते हैं अगर आप चाहें तो पहले अकवा मुत के आला कमिश्नर बरए महाजरीन से रबा कर सकते हैं या फिर बलगरा सेंटर बरसानी हकूक एक गैर सरकारी तंजीम जो आपको मुफ्त कानूनी मुशावर आपकी दरख्वास्त फॉर्म तैयार और जमा करवाने और इस अमल के बारे में रहनमई फ्राहम कर सकता है आपके दावे पना की सरकारी रजिस्ट्रेशन हो जाने के बाद एक इंटरव्यू लिया जाएगा दौरान इंटरव्यू आपसे पना गुजीन ऑफिस के हु के रूबरू पना तलब करने की वजूहत पेश करने की तो जाती है आपसे खसूस तौर पर दर्ज जेल के बारे में पूछा जाएगा आपकी शनाख्त पना हासिल करने की वजूहत आप सरबिया कैसे पहुंचे और क्या आपने किसी और मुल्क में पना हासिल कर रखी है आपसे एक से ज्यादा मरतबा इंटरव्यू किया जा सकता है इंटरव्यू इस तमाम अमल का सबसे अहम हिस्सा है पर आपको बलगराज सेंटर बरसानी हकूक से पेशा वराना मुफ्त कानूनी इमदाद तलब करने का हक हासिल है ऑफिस या हुकाम से दौरान इंटरव्यू आपको अपने कानूनी नुमांदे की मौजूदगी की दरख्वास्त करने का हक हासिल होगा ऑफिस दो माह के अंदर आपके दावे पर फैसला करेगा फैसला आपके हक में भी हो सकता है जिसकी बदौलत आपको जमूलियत सर्बिया में पना गुजीन का दर्जा मिल जाएगा यहाँ पर खिलाफ आने पर आप पंद्रह दिन के अंदर पना गुजीन कमीशन में अपील दायर करने का हक रखते हैं पना गुजीन का अमल बिल्कुल मुफ्त है इस अमल के दौरान आपसे इंतजामी टैक्स या फिर कोई भी फीस अदा करने की तो नहीं की जाएगी